बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर फैसल सैयद, हेल्थ एंड ब्यूटी कंसल्टेंट। अच्छा, आज हम आपके सामने मौजू लेकर आए हैं बच्चों के या बड़ों के लिए फ़्लू के हवाले से, इन्फेक्शंस जो आजकल फैल रहे हैं उसके हवाले से, साइनस के मसले हैं, इन सब चीज़ों को कोशिश करेंगे कि आज हम कवर कर लें। हाँ, जिस तरह से सीज़न चल रहा है या जब भी सीज़न चेंज होता है तो ये सारे मसाइल काफ़ी हद तक लोगों को, ख़ास तौर से बच्चों को देखने में मिलते हैं। स्पेशली सर्दियों के सीज़न में तो ये बहुत तकलीफ़ बढ़ जाती है और हमारे पास ज़्यादातर जो पेशेंट्स आना शुरू होते हैं वो ज़्यादातर इसी अमराज में मुब्तला होते हैं। इनकी कुछ एहतियातें भी की जा सकती हैं, कुछ अद्वियात भी दी जा सकती हैं, या दोनों चीज़ें साथ साथ चलती हैं तो फ़ायदा हो जाता है, ज़रा जल्दी फ़ायदा हो जाता है। देखिए, एक चीज़ ज़हन में रखनी चाहिए कि वायरल इन्फेक्शन अमूमन होते हैं और ये अपना टाइम लेते हैं कंप्लीट करने के लिए। हमारी कोशिश ये होती है कि जो इनकी तकलीफ़ है उसको कम किया जा सके और उनको मिनिमाइज़ करके सिम्टम्स को इनको क्लियर कर सकें। तो जिस तरह के टॉपिक के हिसाब से हम देखते हैं कि अगर बच्चों को सर्दी लग जाती है, उनको चेस्ट इन्फेक्शन हो जाते हैं, वो चेस्ट इन्फेक्शन बढ़ते बढ़ते अमूमन खुदा न खास्ता नमूनिया तक चला जाता है और मामला काबू से बाहर हो जाता है। इसके लिए कुछ चीज़ें आपको गाइड करता हूँ कि क्या करना चाहिए। एक तो ये कि जब भी बाहर निकलें तो अपने आप को कवर करना चाहिए। हम स्वेटर्स ऐसे पहन लेते हैं कि आगे से सीना खुला रहता है, जैकेट्स पहन ली हमने, ज़िप बंद नहीं की, एक तो ये ज़रूरी है। दूसरा ये कि हमें अपनी नाक को ज़रूर ढकना चाहिए। जो हमारा नेज़ल पैसेज है, यहाँ से जो हमारे हवा जाती है, ठंडी हवा जाती है, ये काफ़ी तकलीफ़ का बायस बनती है, जिसको हम इग्नोर कर रहे होते हैं। हमने मफलर भी लिया होता है, कैप भी ली होती है, लेकिन हमारा मुंह खुला होता है। तो ख़ास तौर से बच्चों को जब भी बाहर लेके निकलें तो कोशिश करें कि उनको कोई ऐसा स्कार्फ पहनाएं कि जिससे उनकी नाक भी कवर हो सके, या कोई मास्क वगैरह कोई ऐसी चीज़ पहनाएं। हाँ, डबल तकलीफ़ इसलिए हो जाती है कि एक तो ठंड का मौसम होता है, दूसरा ये होता है कि पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है, स्मॉग हो जाती है, पोल्यूशन हो जाती है, बारिशें कम हो रही हैं, उसकी वजह से गर्द गुबार और इस तरह के मामलात बहुत ज़्यादा हैं जो इस चीज़ को मज़ीद ख़राब कर देते हैं। तो इसमें जैसे ही सीज़न शुरू हो और जिनको पता हो कि उनको इस तरह की तकलीफ़ जल्दी हो जाती है, उनको ये इन्फेक्शंस जल्दी लग जाते हैं, तो उनको चाहिए कि सीज़न शुरू होने से पहले एहतियाती तदाबीर कर लें और उससे काफ़ी हद तक इनके अटैक्स जो उनसे वो कम हो सकते हैं। मिसाल के तौर पे सिट्रस फ्रूट आ जाता है मार्केट में, अल्लाह ताला पहले से भिजवा देते हैं, तो उसका इस्तेमाल करना शुरू कर दें। विटामिन सी का इस्तेमाल करेंगे तो उसकी वजह से इन्फेक्शन जो उनसे हैं वो कम हो जाते हैं। इसी तरह से आप एक कहवा बताता हूँ, आपको ये पीना शुरू कर दीजिए, तो ये आपको काफ़ी हद तक बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगा। इसमें लौंग, दालचीनी, अदरक और साथ आपने थोड़ी सी इसमें शामिल करनी है हल्दी। इसका आपने कहवा बनाना है, खूब अच्छी तरह से इसको पका लीजिए और उसके बाद इसको छान के आपने शहद डाल के इस्तेमाल करना है। कंडीशन के हिसाब से अगर अटैक ज़्यादा है तो आप इसको दिन में 3 से 4 दफ़ा भी पी सकते हैं, छोटा कप, और अगर अटैक कम है तो आप इसको 2 से 3 दफ़ा पी लीजिए, या एटलीस्ट प्रिकॉशनरी आप दिन में 1 दफ़ा रात को सोने से पहले ज़रूर ले लीजिए। इसके अलावा आप यखनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस सीज़न में पाए वगैरह का इस्तेमाल किया जाता है, तो जब भी पाए बनाएं या कोई ऐसी चीज़ बनाएं तो उसकी यखनी ज़रूर बना लें। उस यखनी को जो सा है, हर बच्चे को, बड़े को आधा कप जो सा है वो पी लिया करें, उससे भी इम्यूनिटी काफ़ी बेहतर हो जाती है, आपकी चेस्ट कंजेशन जो सी है वो काफ़ी हद तक कम हो जाती है। तो ये 2-3 चीज़ें भी अगर आप कर लेते हैं तो इंशाल्लाह आपको अटैक्स में काफ़ी रिलीफ मिल जाएगा। एक और चीज़ होती है कि जब नाक बंद हो जाती है हमारी, तो रात को सोने में प्रॉब्लम होती है, सांस लेने में मुश्किल पेश आती है। उसके लिए आपको एक टिप दे देता हूँ, वो आप कीजिए तो इंशाल्लाह उससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। पेपरमिंट का एसेंशियल ऑयल ले लीजिए, यूकलिप्टस का एसेंशियल ऑयल ले लीजिए, ये 2 एसेंशियल ऑयल। तीसरा अगर आपको मिल जाए आसानी से तो लेवेंडर एसेंशियल ऑयल। पेपरमिंट, यूकलिप्टस, लेवेंडर, ये तीनों एसेंशियल ऑयल आपने लेने और इसके इक्वल क्वांटिटी आपने
मिक्स करके किसी ड्रॉपर में रख लीजिए। इसके 2 तरीक़े हो सकते हैं। एक ये हो सकता है कि आप इसकी स्टीम लें, गर्म पानी में इसके 5 कतरे डालें और गहरे सांस लें नाक से और मुंह से निकालें, तो जितनी पोल्यूशन, जितने गर्द गुबार आपके इस पैसेज में होते हैं वो सारे निकल जाते हैं। दूसरा ये कि जैसे बच्चे हैं वो इनहेल नहीं कर सकते, तो उनके तकिए पे या जहाँ पे भी वो सो रहे हैं उसके करीब 2-4 कतरे डाल दीजिए, तो वो हवा में उसके जो उनसे खुशबू है, जो उसके ज़र्रात हैं वो फैल जाएंगे और जब वो बच्चे सांस लेंगे तो उनको काफ़ी हद तक रिलीफ मिल जाएगा। ये एक बहुत सादी सी चीज़ है लेकिन बहुत इफ़ेक्टिव है। इसको आप ट्राई कीजिएगा और इंशाल्लाह आपको इससे ज़रूर फ़ायदा होगा। इसके साथ साथ जो आपकी रेगुलर अद्वियात हैं उनका लेना यकीनन ज़रूरी है। ये टिप्स होती हैं, ये आपके इलाज में माविन साबित हो सकती हैं, लेकिन ये इलाज नहीं होती। तो बेहतर है कि जो भी आपके कंसल्टेंट्स हैं उनसे आप रब्ता रखें और दवाइयों के साथ साथ इन चीज़ों का इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह उम्मीद है कि आपको फ़ायदा होगा। थैंक यू सो मच।